Hello friends, welcome to my YouTube channel Xenon classes. आज फिजिक्स उपरे आउ किछि क्वेश्चन डिस्कशन करबा हीट एंड थर्मोडायनामिक्स उपरे. फर्स्ट क्वेश्चन देखिबा. The measurement of hotness or coldness of a body is called. The measurement of hotness and coldness of a body is called. कौन हम इटा हम टेम्परेचर. ऑप्शन 3 is the option B is the right answer. नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा. डैश इज द थर्मल एनर्जी. देखो इटे डैश इज द थर्मल एनर्जी व्हिच कॉजेज द एक्जिस्टेंस ऑफ टेम्परेचर इन द बॉडी. कौन हम इटा थर्मोमेट्री हम ना हीट हम ना कैलोरी हम. देखो हीट देखो इटा हम heat is the thermal energy which causes the existence of temperature in the body. Next question jiba. The study of the measurement of body using different device is called. The study of measurement of temperature using the different device is called thermometry. Option B is the correct answer. Next question jiba. Which among the following denotes the smallest temperature? It is 1 degree Celsius, 1 Kelvin और 1 degree Fahrenheit, 1 degree Romer. It is smallest possible temperature कौन हम 1 Kelvin of smallest possible temperature. है एटा हूँ smallest possible temperature. जदि चार्टे टेम्परेचर जब ना माने सब तार smallest temperature हम 1 Kelvin. Next question जीवा. What is the normal temperature of room? नॉर्मल रूम टेम्परेचर आम जिते भी गोटे क्वेश्चन कौन गोटे एग्जांपल देबा रूम टेम्परेचर कहूथबा हेले रूम टेम्परेचर ये केते हम रूम टेम्परेचर केते हम. ऑप्शन डी रे आंसर अच्छी 27 डिग्री सेल्सियस माने 25 रु 27 डिग्री सेल्सियस. नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा. एब्सोल्यूट टेम्परेचर इज व्हाट इज एब्सोल्यूट टेम्परेचर. देखो एब्सोल्यूट टेम्परेचर माने हला मॉलिक्यूल्स हला जिते सीज हो जिवे माने किछि भी मूवमेंट करि परिबेनी सेटा होची एब्सोल्यूट टेम्परेचर. एब्सोल्यूट टेम्परेचर केते हो हला ऑप्शन 1 रे अछि -273.15 डिग्री सेल्सियस और 0 केल्विन. 0 डिग्री तो हबनी हला 0 केल्विन हला इटा होची एब्सोल्यूट टेम्परेचर. एब्सोल्यूट टेम्परेचर इज दैट टेम्परेचर व्हेन द molecular kinetic of molecular ceases. It is called absolute temperature. Next question jiba. Which of the following is used in liquid thermometer? Liquid thermometer कौन यूज करवा देखियो एटे. ऑप्शन अछि mercury, alcohol, liquid hydrogen. Both A and B is the right answer. Option D रे ऑप्शन डी रे आंसर मौजूद अछि. mercury and alcohol is used in the liquid thermometer. Next question jiba. 8 number question कौन अछि देखियो. The temperature of a body is indicator of. देखो बॉडी रे टेम्परेचर आमे जो 37 डिग्री सेल्सियस कौन एटा होची नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर. नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर देखो एटा बॉडी टेम्परेचर कौन इंडिकेट करची एटा देखिबा. देखो एटा फर्स्ट ऑप्शन रे अछि एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स ऑफ द बॉडी. देखो गोटे बॉडी रे मॉलिक्यूल्स जो मूवमेंट करछथि तार एवरेज काइनेटिक एनर्जी होची बॉडी टेम्परेचर इंडिकेट करिवो. देखो फर्स्ट ऑप्शन इज द राइट आंसर ऑप्शन ए. नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा. ए गैस थर्मोमीटर इज मोर सेंसिटिव देन लिक्विड थर्मोमीटर. गोटे गैस थर्मोमीटर भी नबा आ गोटे लिक्विड थर्मोमीटर जदी नबा माने गैस थर्मोमीटर कौन पे सेंसिटिव अधिक. देखो हम जो देखिबा लिक्विड थर्मोमीटर रे कौन हम अधिक हीट आवश्यक हेले ही सी एक्सपांड हम किंतु गैस थर्मोमीटर एक्सपांड्स मोर देन द लिक्विड थर्मोमीटर. ऑप्शन बी द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा. व्हिच ऑफ द थर्मोमीटर यूज्ड इन द मेजरमेंट ऑफ बॉडी टेम्परेचर. देखो बॉडी टेम्परेचर मेजरमेंट करिया पई को थर्मोमीटर यूज करिवा. देखो इटा ऑप्शन सी रे तो आंसर अछि मु डायरेक्ट आंसर कहि देबी क्लिनिकल थर्मोमीटर. हला एबे देखिबा क्लिनिकल थर्मोमीटर जदि देखिबा त रेंज केते अछि
क्लिनिकल थर्मोमीटर रेंज केते क्लिनिकल थर्मोमीटर रेंज हम 35 डिग्री सेल्सियस रु 42 डिग्री सेल्सियस होची तार रेंज आ जदि फारेनहाइट देखिया 94 डिग्री फारेनहाइट टू 108 डिग्री फारेनहाइट एटा होची तार रेंज माने टेम्परेचर हला एतिक रु एतिक ही आमे मेजर करि परिया एटा होची क्लिनिकल थर्मोमीटर जदि एटा जदि लैबोरेटरी देखिया माने -10 डिग्री सेल्सियस रु 110 डिग्री सेल्सियस पर्यंत तार रेंज अछि एटा होची क्लिनिकल थर्मोमीटर रेंज नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा resistance of a metal increased quite uniformly with rising temperature. The working principle is used by which of the following thermometer? को thermometer working principle एटा देखिबा resistance of a metal increases quietly uniformly गुटे metal रो resistance जदी increase होची से quietly जदी तार जदी माने अविरत भाव रे तार टेम्परेचर जदी increase होबो सीटा को थर्मोमीटर रे सीटा मेजर करबा देखो एटा अछि ऑप्शन बी रे अछि प्लैटिनम थर्मोमीटर देखो सब थर्मोमीटर ऊपर मु क्वेश्चन करबी गोटे भी क्वेश्चन छाड़बिनी गोटे वीडियो दुईटा वीडियो तीनटा वीडियो केतेटा होचो गोटे भी क्वेश्चन केंती फिटिबनी मु से टाइप रो क्वेश्चन तैयार करबी नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा thermocouple is the temperature measuring device that works on the principle of देखो thermocouple व्हाट इज thermocouple देखो कपल मान कौन कहलो ल कपल माने जोड़ी हैला तुम देखि दिबो ल कपल माने जोड़ी हैला एठी भी हैला गोटे जॉइंट हैला एठी गोटे मेटल अछि एठी गोटे मेटल अछि हैला ए जॉइंट रे हैला केते टेम्परेचर अछि हैला सीटा मेजर की करिवो थर्मोकपल हैला सी की मेजर करिया थर्मोकपल हैला एटा अछि थर्मोकपल इज द टेम्परेचर डिवाइस दैट वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ thermoelectric effect also known as Seebeck effect देखो दीटा छिला बोथ ए एंड सी द राइट आंसर हैला थर्मोइलेक्ट्रिक इफेक्ट और सीबेक इफेक्ट दीटा भी आंसर हे परियो किंतु एग्जाम रे पछार होची सब बेले थर्मोइलेक्ट्रिक इफेक्ट पछार होची नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा व्हिच ऑफ द फॉलोइंग thermometer is used to measure the temperature of a far distance bodies like heavenly bodies रो हमें टेम्परेचर केमती मेजर करि परिबा को थर्मोमीटर रे मेजर करबा और टोटल रेडिएशन पायरोमीटर देखो टोटल रेडिएशन पायरोमीटर एटा आंसर टोटल रेडिएशन पायरोमीटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ स्टेफान्स लॉ टोटल रेडिएशन पायरोमीटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ स्टेफान्स लॉ नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा व्हिच ऑफ द फॉलोइंग लॉ ऑपरेट्स द रेडिएशन पायरोमीटर देखो आगु मु कहि देछि आंसर इटा ऑप्शन कौन हम ऑप्शन बी द राइट आंसर टोटल रेडिएशन पायरोमीटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ स्टेफान्स लॉ नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा रेडिएशन पायरोमीटर वर्क्स ओनली फॉर द बॉडीज हुज टेम्परेचर देखो टोटल रेडिएशन पायरोमीटर रो टेम्परेचर मेजर करिया ले कहार टेम्परेचर मेजर करिया जार एबव मोर देन 800 डिग्री सेल्सियस तार ही टेम्परेचर मेजर कर परिबा ताठारु लेस देन टेम्परेचर मेजर हम करि परिबा नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा स्टडी ऑफ मेजरमेंट ऑफ हीट विथ द हेल्प ऑफ कंजर्वेशन ऑफ हीट एनर्जी इज कॉल्ड देखो ये गोटे बढ़िया क्वेश्चन गोटे है स्टडी द मेजरमेंट ऑफ हीट विथ द हेल्प ऑफ कंजर्वेशन ऑफ हीट एनर्जी इज कॉल्ड इटा हम कैलोरीमेट्री द राइट आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा द अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड टू रेज द टेम्परेचर ऑफ 1 ग्राम वाटर बाय 1 डिग्री सेल्सियस देखो इटा 1 डिग्री सेल्सियस 1 डिग्री सेल्सियस है 1 ग्राम वाटर को 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रेज करने केते हीट आवश्यक सीटा कौन हम 1 कैलोरी देखो ये समस्त जान बट आ गोटे क्वेश्चन अच्छी 18 नंबर क्वेश्चन रे बहुत बढ़िया क्वेश्चन रे कौन क्वेश्चन भितर डिफरेंस अच्छी सीटा आम ए डिस्कसन कर नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा देखो 18 नंबर क्वेश्चन ले पढ़ो द अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड टू रेज
1 kg of substance through 1 Kelvin is called देखो 1 kg है substance को जदि 1 Kelvin heat जदि हम जदि ये करिया माने सेटा कोन हो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कोन हो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किंतु 70 नंबर क्वेश्चन जदि टिके जदि रिवाइव करिया देखो 1 ग्राम वाटर को 1 डिग्री सेल्सियस जदि हीट देबा माने सेटा 1 कैलोरी हबो और जदि अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड टू रेज 1 kg सब्सटेंस को 1 केल्विन टेम्परेचर हीट करिया माने स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हबो। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा वाटर इज यूज्ड टू हॉट बैग्स बिकॉज देखो इटे माने कोन माने के जण हला बुझी पाने तो देखो हॉट बैग्स माने हला ता विषय टिके हम डिस्कशन करिया हम देखिवा ला स्टीम इंजन स्टीम बा स्टेम इंजन एसो जगह कोथरी व्यवहार करा होचे हला ए जगह ही हला हॉट बैग्स हले वाटर को ही हॉट बैग रे काहे की यूज करा होची हला काहे की ना हला इट इज हाई स्पेसिफिक हीट। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा हीट स्टोर्ड इन वाटर वेपर जो हीट स्टोर हबो सीधा को हीट हबो ए देखिया कौन बा आंसर इटा हबो लैटेंट हीट हला ऑप्शन बी द राइट आंसर हला जदि वाटर वेपर जदि हीट जदि स्टोर हबो त कोन कहया लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा metal pipes used to carry sometimes burst in winter this is because देखो विंटर रे मेटल पाइप बर्स्ट कम पे होची देखो आमे देखिया जते बेले वाटर 0 डिग्री सेल्सियस हबो तापरे 1 डिग्री एमदी 4 डिग्री सेल्सियस हेले तार डेंसिटी मोर डेंसिटी 0 डिग्री सेल्सियस हेतिबो तापर 4 डिग्री सेल्सियस हेले तार कोन हबो मोर डेंसिटी हेले कोन हबो ऑप्शन ए द राइट आंसर हला वाटर एक्सपांड्स व्हेन फ्रीजेस हला जते बेले वाटर एक्सपांड हबो फ्रीज हबो सेते बेले से एक्सपांड करियो सेते बेले से विंटर सीजन रे बरस्ट होची। नेक्स्ट क्वेश्चन जो व्हेन हॉट लिक्विड poured into thick glass tumbler it cracks because glass देखो जते बेले गोटे थिक ग्लास रे हमें हॉट लिक्विड जदि हम पकेबा के फिंगिबा सिरे क्रैक कम पाए होची हमें देखियो एट देखो इट द फर्स्ट ऑप्शन रे राइट आंसर छला इट इज बैड कंडक्टर ऑफ हीट एंड ओनली इनर सरफेस एक्सपांड्स इटे टिके जदि हम जदि डिस्कशन करिया देखो गोटे ग्लास अछि ता से भीतर कम पका हॉट वाटर पकेले तार इनर सरफेस एक्सपांड हबो किंतु आउटर सरफेस टोटल एक्सपांड हबोनी ला सिथे बोली सिरे कोन होची क्रैक हे योची। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा ट्रांसमिशन ऑफ हीट ऑकर्स ड्यू टू देखो केते बेले हीट ट्रांसमिशन हबो हला जेते बेले टेंपरेचर डिफरेंस रहइबो हला देखिबा हला गोटे बडे अछि हला 50 डिग्री सेल्सियस आ गोटे बडे अछि हला 30 डिग्री सेल्सियस तार टेंपरेचर केते डिफरेंस रहइला 20 डिग्री डिफरेंस रहइला सेते बेले ही हला हाई टेंपरेचर टू लोअर टेंपरेचर हीट ट्रांसफर हबो आ बट मन कर 20 डिग्री सेल्सियस अछि 8 भी 20 डिग्री सेल्सियस हला इक्विलिब्रियम रहइला केते बेले मते हीट ट्रांसफर हबो नहीं हला जेते बेले टेंपरेचर डिफरेंस हबो सेते बेले ही हीट ट्रांसफर हबो ऑप्शन सी द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर by the particle vibration in the form of kinetic energy is called देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन गोटे आसला वाइब्रेशन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी इज कॉल्ड कंडक्शन देखो हला कंडक्शन मान कोठे हबो हला ओनली सॉलिड रे ही हीट ट्रांसफर हबो कंडक्शन रे कन्वेक्शन रे कोन हबो लिक्विड और गैस रे और जो देखबा रेडिएशन देखिबा नो मीडियम इज रिक्वायर्ड हला मीडियम अकम दरकार हला आवश्यक ही नहीं हले एटी कोन हला एटी कोन हबो द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ पार्टिकल हला पार्टिकल देखो
है भाइब्रेसन हम कौन हम है पार्टिकल भाइब्रेट कर ये कौन हम मॉलिक्यूल्स मूवमेंट कर देख बहुत बहुत इंपोर्टेंट कहवाई जाऊँ देख ये मॉलिक्यूल मूवमेंट कर कन्वेक्शन रे और कंडक्शन रे पार्टिकल भाइब्रेट करेंगे यहाँ टोटाल मीडियम ही रिक्वायर नहीं है यहाँ हूँ ये क्वेश्चन आंसर ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जीवा मेटल टीपॉट्स हैव वुडन हैंडल्स बिकॉज आमे लास्ट ऑप्शन आड़ देखी आसवा इट इज हाइजेनिक इट गिव्स ब्यूटी टू द पॉट अरे यहाँ भी गोटे ऑप्शन ठीक रहा लगुच हाँ सत कथा आम पट मान को ब्यूटी करने करते बट ऑप्शन ए द राइट आंसर वुड है वुड इज बैड कंडक्टर ऑफ हीट ऑप्शन ए द करेक्ट आंसर। ये सहित मुझे आपण मान सहित विदाय नौची नेक्स्ट सेशन आउ थे देखा जय हिंद।